हेलो फ्रेंड, स्वागत है एक नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले फ्रेंड जो कि मेरे पास है Realme 5S। तो मैं इसमें बात करने वाला हूँ फ्रेंड कि रिंगटोन को कैसे सेट किया जाता है। आज की वीडियो हम यही सीखेंगे। और फ्रेंड इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको सबसे पहले सेटिंग्स को आपको ओपन कर लेना है। और फ्रेंड किसी भी डिवाइस में, एंड्रॉइड कोई सा भी डिवाइस जो आप उसमें भी कर सकते हैं बड़े आसानी से। मैं आपको इसमें दो तरीके बताऊंगा कि रिंगटोन को कैसे सेट किया जाता है। यहाँ पे सर्च सेटिंग्स का आपको ऑप्शन दिख जाता है, सर्च सेटिंग्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको लिख देना है ऑलरेडी रिंगटोन। तो फ्रेंड आपको यहाँ पे जो भी सेटिंग्स होगा यहाँ पे ऑलरेडी आपको मिल जाएगा। और जो भी बगैर नेट का फ्रेंड, आपको नेट की भी ज़रूरत नहीं है। आप इस तरीके से भी जो कि आप अपने फ़ोन का सेटिंग्स पा सकते हैं। और क्योंकि फ्रेंड हर एक फ़ोन का सेटिंग्स अलग अलग होता है, इसलिए तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। मैं आपको दूसरा तरीका भी बता देता हूँ। साउंड पे क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से इंटरफेस दिखेगा और यहाँ पे रिंगटोन का ऑप्शन आ चुका है। मैं आपको दो तीन चला के भी दिखा देता हूँ। जो भी आपको चाहिए आप ले सकते हैं, सेट कर सकते हैं। बट फ्रेंड और अगर नहीं लगाना है तो आप नहीं भी लगा सकते हैं। आपको क्या करना है, नहीं लगाना है बिल्कुल ही, तो आपको न्याव पे क्लिक कर देना है अगर हो तो। वैसे तो इसमें नहीं है फ्रेंड, तो मैं बैक चले जाता हूँ। और आप सोच रहे हैं कि मैं अपना फेवरेट सॉन्ग कैसे लगाऊँ, मेरा म्यूजिक सॉन्ग कैसे लगाऊँ। यहाँ पे सिलेक्ट फ्रॉम फाइल्स पे क्लिक करना है। जो भी आपका साउंड होगा यहाँ पे आ जाएगा। जो भी आपका फेवरेट सॉन्ग है यहाँ से आप लगा सकते हैं। लगाने के बाद आपको बैक चले जाना है। तो आपको बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद फ्रेंड इसी तरह से आप रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। तो आज के वीडियो आपने सीख लिया रिंगटोन को कैसे सेट किया जाता है। तो फ्रेंड आज के वीडियो में बस इतना ही। शेयर, सब्सक्राइब, लाइक, बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।